थल-मुनस्यारी मोटर मार्ग के बिर्थी में ट्रक फंसने से घंटों यातायात रहा बाधित। थल-मुनस्यारी मोटर मार्ग के अंतर्गत बिर्थी के पास ट्रक फंस जाने से घंटों यातायात प्रभावित हुआ, जिसके चलते दर्जनों पर्यटक वाहन, टैक्सी वाहन फंस जाने से पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, हल्द्वानी, बागेश्वर जाने वाले दर्जनों यात्रियों को यातायात सुचारू होने तक घंटों इंतजार करना पड़ा, जिससे सभी की मुश्किलें बढ़ गई। स्थानीय लोगों को भी इस दौरान काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। 6 घंटे से अधिक समय के बाद यातायात सुचारू होने से सभी को राहत मिली। अधिशासी अधिकारी पीएस बोरा ने धारचूला की दुकानों का किया औचक निरीक्षण, काटे चालान। नगरपालिका धारचूला के अधिशासी अधिकारी पीएस बोरा के नेतृत्व में नगर में संचालित मिठाई, मीट सहित अन्य दुकानों का औचक निरीक्षण किया गया। इस दौरान अनियमितताएं पाए जाने पर दुकान स्वामियों के चालान काटे गए। अधिशासी अधिकारी ने बताया कि पालिका के द्वारा इस प्रकार का अभियान आगे भी जारी रहेगा। नियमों का उल्लंघन करने वालों पर और भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने सभी से नगर को स्वच्छ रखने में सहयोग करने की अपील भी की। भाजपा मंडल प्रभारी ने पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस में पदाधिकारियों के संघ की बैठक। आज मुनस्यारी में भाजपा मंडल प्रभारी दीपक चौफाल ने पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस में मंडल पदाधिकारियों की बैठक ली, जिसमें बूथ सशक्तिकरण अभियान पर गहनता से चर्चा करते हुए पदाधिकारियों से बूथ को मजबूत करने, पन्ना प्रमुख, पन्ना टोली बनाने, डाटा प्रबंधन एवं बूथ की टोली बनाने के लिए सभी को संगठन कार्य की योजना से अवगत कराया। बैठक की अध्यक्षता मंडल अध्यक्ष डॉक्टर दुर्गा प्रसाद, संचालन महामंत्री रघुवीर मर्तोलिया ने की। कार्यक्रम में प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य रुद्र सिंह पंडा, मंडल के समस्त पदाधिकारी, शक्ति केंद्र के संयोजक, प्रभारी एवं अल्पकालिक विस्तारक आदि मौजूद रहे। जनसेवा थीम पर विकासखंड कार्यालय धारचूला में बहुउद्देशीय शिविर का हुआ आयोजन, दर्जनों लोगों को मिला लाभ। उत्तराखंड में धामी सरकार के 1 वर्ष पूर्ण होने पर सरकार के द्वारा 1 साल नई मिसाल कार्यक्रम के अंतर्गत जनसेवा थीम पर विकासखंड सभागार धारचूला में बहुउद्देशीय शिविर का उद्घाटन ज्येष्ठ प्रमुख भूपेंद्र धामी, कनिष्ठ प्रमुख भोपाल बहादुर, खंड विकास अधिकारी दीवान कन्याल ने किया। शिविर में स्वास्थ्य विभाग के द्वारा 153, बाल विकास विभाग के द्वारा 6 महालक्ष्मी किट, नंदा गोरा, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, कृषि विभाग के द्वारा काश्तकारों को कीटनाशक व अन्य उपकरणों का वितरण, विद्युत विभाग ने बिल सुधारीकरण, समाज कल्याण विभाग के द्वारा विकलांग पेंशन प्रपत्र, विधवा पेंशन, वृद्धा पेंशन से संबंधित समस्याओं का निराकरण किया गया। कार्यक्रम का संचालन एडीओ पंचायत घनश्याम जोशी ने किया। शिविर में स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टर जेएस पंक्ति, हड्डी रोग विशेषज्ञ एमडी डॉक्टर अभिषेक तिवारी, डॉक्टर संदीप कुमार, डॉक्टर नौनिहाल सिंह, प्रभारी बाल विकास परियोजना अधिकारी लक्ष्मी ग्वाल, फार्मासिस्ट गजेंद्र बोनाल, आशा फैसिलेटर आयशा खातून सहित अन्य विभागों के कर्मचारी मौजूद रहे। पंजनखू सांस्कृतिक समिति की रंग संस्कृति के संरक्षण के लिए गरब्यांग मिलन घर में हुई बैठक, लिए गए विभिन्न निर्णय। रंग समुदाय के पारंपरिक मूल्यों को संरक्षित करते हुए आधुनिकता को अपनाने व पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव को रोकने के लिए गठित पंजनखू सांस्कृतिक समिति की गरब्यांग मिलन घर में बैठक आयोजित की गई। समिति के अध्यक्ष महिराज गरब्याल ने सभी का स्वागत किया। वो समिति के द्वारा बनाए गए नियमों का शादी विवाह में पूर्ण रूप से पालन होने पर सभी को बधाई दी। संचालन करते हुए महासचिव त्रिलोक गरब्याल ने कहा कि समिति द्वारा सामाजिक सुधार के लिए माह नवंबर में पारित सभी नियमों का वर वधु पक्षों ने अक्षरशः पालन किया है। बताया कि विवाह में वर पक्ष का हल्दी रस्म पूरी तरह से बंद हो गया है। दुल्हन के घर मेहंदी में सीमित लोग व नियमानुसार महिलाओं ने ही प्रतिभाग किया है। वर वधु दोनों पक्षों में अंग्रेजी शराब पूरी तरह से प्रतिबंधित रही, जिस कारण विवाह पारंपरिक जनजातीय रूप से संपन्न हो रहे हैं। बताया कि आगामी अप्रैल माह के महाअधिवेशन में अन्य नियमों में सुधार व संशोधन किया जा सकता है। बैठक में मित्र राष्ट्र नेपाल के पूर्व विधायक गेल्बो बोरा ने कहा कि समिति के सदस्य गांव अपने रंग संस्कृति के संरक्षण के लिए प्रतिबद्ध हैं। वो समय अनुसार पारंपरिक मूल्यों को संजोते हुए आधुनिकता को बनाए रखे हुए हैं। बैठक में संरक्षक मंडल के हरक सिंह बुदियाल तथा देव की देवी पूरन बुदियाल, जयेंद्र एतवाल, विमल बोरा ने विचार रखे। बैठक में कृष्ण गरब्याल, गोपाल सिंह, पुष्कर गरब्याल, गोविंद गरब्याल, धीरेन्द्र बुढ़ाथोकी, कविंद्र बुढ़ाथोकी, विनोद तिंकरी, अशोक बोरा, मंदोदरी तिंकरी, निहारिका गरब्याल, मोती देवी, मालती देवी सहित अन्य लोग मौजूद रहे।
धन्यवाद। मैं आपके सोशल मीडिया का मैं धन्यवाद अदा करना चाहता हूँ आपके माध्यम से, जो हमारे पंक्चुअल समिति का 20 वर्ष पहले पूर्व गठन हुआ था और विगत जनवरी में नई कार्यकारिणी का गठन हुआ, जिसमें खर्चे का बचाव और संस्कृति के संरक्षण हेतु जो नए नियम लागू किए गए, जैसे अंग्रेजी शराब का बंद करना, फिजूल खर्चे को बंद किया जाना। इन नियमों को आपके द्वारा जो सोशल मीडिया के द्वारा फ्लैश आउट किया गया, इस नियम को देखते हुए अन्य ग्राम सभा अन्य समूहों ने भी इसको, जो समाज ने भी इसको अपनाया है। और इस चीज़ के लिए इस विगत माहों में भी क्या क्या चीज़ें इसमें आई, विघटन आई और क्या क्या सुझाव आए, प्रत्येक 500 ग्राम सभा के प्रतिनिधियों के द्वारा ये सुझाव लिया जाना, आज समीक्षा बैठक किया जाना, ये तय किया गया है। और अग्रिम में भी इसमें क्या क्या सुधार किया जा सकता है, क्या क्या संभव है, इसके लिए आगे चर्चा परिचर्चा के बाद पुनः इसको निर्धारित किया जाएगा। किसी भी संस्कृति को बचाए रखने के लिए, किसी को भी जीवित रखने के लिए सबसे पहले अपने गांव से शुरू करें। हम क्या चाहते हैं कि हमारे गांव से शुरू करें, क्योंकि हमारे गांव में जब पूरा गांव का जो संस्कृति अथवा जो भी कल्चर है उसमें जब एकरूपता आएगी, तो उसके बाद क्या है कि वो चीज़ खुली हम जो पंगजुंगू जो हम जितने भी गाँव हैं उनमें भी एक किस्म लागू करने में आसान भी रहेगा। और जो भी अभी जो पंगजुंगू जो निर्णय करेगी उसको जो हम एक बार अपने गांव में ले जाके इसको जो है पूरे गांव वालों के समक्ष पेश करेंगे और गांव वालों का राय सलाह जो होगा उस हिसाब से हम आगे बढ़ेंगे। जितने भी शादी हुए उसमें अंग्रेजी शराब बंद हुए हैं और अनावश्यक जो फिजूल खर्च है वो बंद हुए हैं, और जो पारंपरिक जो पुरानी परंपरा है वो पुनः अपने अस्तित्व में आया और बहुत बढ़िया तरीके से ये नियम लागू हो गया और इसको भविष्य में भी जारी किया जाएगा और पूरे धारचूला क्षेत्र के विविध गाँवों को इसमें सम्मिलित किया जाएगा। धारचूला नगर में संदिग्ध परिस्थितियों में हुई युवती की मौत, पुलिस ने शव पोस्टमार्टम के लिए भेजा। धारचूला नगर में 21 वर्षीय युवती की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई है। बदहवास अवस्था में युवती को स्वास्थ्य केंद्र धारचूला में लाया गया, जहां चिकित्सकों ने युवती को मृत घोषित कर दिया। कोतवाल कुंवर सिंह रावत ने बताया कि पंचायतनामा के बाद पोस्टमार्टम के लिए शव को जिला चिकित्सालय भेज दिया गया है। महिलाओं के द्वारा नशा मुक्त उत्तराखंड अभियान की जोलजीबी से की गई शुरुआत, बोले नशे से घर हो रहे बर्बाद। जिला हस्तशिल्प हथकरघा संस्था की अध्यक्ष लीला बगन्याल के नेतृत्व में नशा मुक्त उत्तराखंड अभियान की शुरुआत जोलजीबी क्षेत्र से की गई है, जिसमें ग्राम सभा मारचा, नया बस्ती, बोन, छारचुम, सेराघाट, गाणा गांव, छोरी बगड़ में गोष्ठी कर लोगों को जागरूक करते हुए अभियान से लोगों को जोड़ते हुए नशा मुक्त समाज की कल्पना को साकार करने का संकल्प भी दिलाया जा रहा है। सम्राट जनता से निवेदन है, हम लोग ने नशा मुक्त उत्तराखंड अभियान चला रखा है। इस अभियान में आप सभी भाई बहन, हमारे युवा साथी और बुजुर्ग सभी से निवेदन है, आपको हमारे मुहिम में जुड़िए। हमारा लक्ष्य है कि आज के जो युवा पीढ़ी नशा की लत में अपनी फ्यूचर को ख़राब कर रहे हैं, अपनी पढ़ाई को डिस्टर्ब कर रहे हैं, अपने परिवार को बर्बाद कर रहे हैं, ऐसे लोगों को हमसे निवेदन, हमारा निवेदन है कि आप नशा को बाय बाय कहिए और हमारे मुहिम में जुड़िए। हमने प्रथम दृष्टि में छोरी बगड़, बंगा पानी, सेराघाट, गाणा गांव, मारछा, छारचुम, बौन, गिलम, इस जगह पर हमने इस मुहिम को चलाया। हमारा लक्ष्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें हमारे युवा साथी हमसे जुड़ें और नशा के खिलाफ हम इसको विरोध करें और नशा के खिलाफ आंदोलन चलाएं। जिस तरह से नशा से लोग अपने फ्यूचर को ख़राब कर रहे हैं, अपनी पढ़ाई को डिस्टर्ब कर रहे हैं और अपने भविष्य को बना नहीं पाते हैं, उन सभी भाइयों से, उन सभी बहनों से निवेदन है कि आप नशा को बाय बाय कहिए और अपने फ्यूचर को आप बनाइए। क्योंकि नशा से घरेलू हिंसा जैसे केस होते हैं, नशा से कई परिवार बर्बाद हो रहे हैं, नशा से कई एक्सीडेंटें हो जाते हैं। लोग शराब पी के या नशा करके गाड़ियाँ चलाती हैं, अपनी जो भी बात करते हैं उससे भी केसें होती हैं। दूसरा, नशा से ही बलात्कार जैसे केसें हो रहे हैं, नशा से इतने सारे केसें हो रहे हैं, महिला हिंसा जैसे, महिला उत्पीड़न जैसे केसें भी हो रहे हैं। हमने देखा कुछ जगह पर हमारी बहनें भी इस लत में लदी हैं। तो उन सब से निवेदन है कि आप नशा से बाय बाय कहिए, नशा से दूरी रखिए और अपनी फ्यूचर को बनाइए। साथ ही क्षेत्र के उन तमाम लोग से निवेदन है जो नशा के उसमें कारोबार कर रहे हैं, आप सबसे पहले अगर आप नशा से कारोबार कर रहे हैं अपने घर के लिए या अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए, तो आप उसको गलत कर रहे हैं। नशा से किसी के परिवार को बर्बाद करके आप अपने परिवार के, अपने बच्चों का भविष्य नहीं बना सकते।
तो आप सभी से निवेदन है कि नशा की मुहिम में जुड़िए, इस नशा को बाय बाय कहिए और अपने उत्तराखंड के साथ साथ अपने क्षेत्र को बचाते और अपने क्षेत्र के साथ साथ अपने घर को बचाते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय भारत।